Hello everyone, I'm Dr. Ashish Sharma. Once again, welcome you all at Family Dental Clinic. I hope you all of you are doing very well and having a very good time in life. So today I'm going to talk to you about some tips which I will give you which you should follow after your braces treatment. नॉर्मली हम लोग ब्रेसेस ट्रीटमेंट के पहले क्या करना चाहिए, ब्रेसेस ट्रीटमेंट कैसे कराना चाहिए, ब्रेसेस ट्रीटमेंट का कितना टाइम ड्यूरेशन होता है, अलग अलग टाइप के ब्रेसेस होते हैं, उन सब के बारे में हम लोगों ने वीडियोस बनाए हैं। इस बार हम लोग कुछ अलग कर रहे हैं। इस बार हम लोग ये बताना चाह रहे हैं कि आपके अगर ब्रेसेस आपने ब्रेसेस लगवा लिया तो उसके बाद आपको क्या क्या चीज़ों का ध्यान रखना है एंड सम ऑफ द टिप्स विच यू कैन फॉलो सो दैट योर ट्रीटमेंट गोज वेरी स्मूथली। So basically, I'm going to talk about 5 points here. The first point is pain. Of course, the most important point, sab log sochte hain ki braces treatment ke duration mein pain hota hai ki nahi hota hai. Pehle pain hota hai ki nahi hota hai, baad mein pain hota hai ki nahi hota hai. Second is the diet, the food which you need to avoid, foods which you can consume. So normally, I'm going to tell you about that. The third is the pricking of the, you know, wire or the bracket. How can you prevent the pricking of all these things? Fourth and the most important thing is the cleaning of your teeth. How can you maintain a very good oral hygiene? याद रखिएगा, आपने braces लगाए और अगर आप अपने oral hygiene, अपने दांतों का, अपने gums का सफाई का ध्यान नहीं रख रहे हैं तो it is not a good sign. Fifth is about ulcers. Normally soft tissues ulcers जो होते हैं braces के बाद, braces लगाने से जो normally होते हैं उनके बारे में बताऊंगा मैं कि आप उसे कैसे treat कर सकते हो, कैसे उसी से deal कर सकते हो. So starting off from the very very first and the most important point is pain. So first thing, jab braces lagwate hain, when you start the treatment, you don't have any pain while putting the braces. Braces lagate waqt kabhi dard nahi hota hai. It's just a very simple mechanism. Aapne maine previous videos mein dekha hoga ki hum braces ko bas ek glue type ka material hota hai jise stick kar dete teeth ke upar. So it's not a painful process at all. If in case आपके टीथ का extraction होता है, braces के treatment में किसी किसी टीथ को remove भी करा जाता है तो वो भी painful नहीं होता है, anesthesia दिया जाता है, उसके बाद आपको antibiotic और painkiller जो होता है dentist देते हैं चाहे कि आपके process जो smoothly हो जाए. Slight discomfort obviously रहता है क्योंकि आपके टीथ को remove करा गया है. So about the pain, we dentists recommend painkiller, mild painkiller to have. If the pain is very severe after putting the wire, you go back home, आपको लगता है बहुत ज़्यादा pain हो रहा है तो आप एक mild painkiller खा सकते हैं. Pain normally एक या maximum दो दिन तक रहता है. It's more of pressure than pain. उसके बाद सब कुछ normal हो जाता है, आप सब कुछ खा सकते हैं. हमारे पास भी बहुत सारे messages आते हैं, patient ने braces लगा के घर जाते हैं, वो आके वो हमें WhatsApp करते हैं, message करते हैं कि सर मैडम मुझे pain हो रहा है, तो हम लोग बोलते हैं कि आप एक mild painkiller खा सकते हैं. So it's a very simple process, the pain part is done. Now coming to the second point, that is diet. What all you need to avoid? You should avoid something which is very hard. Say for example, bones. Say for example, if you are having an apple, you should cut it and eat. A guava, amrud जिसे कहते हैं, उसे काट के खाना है. आपको हड्डी वगैरह नहीं तोड़ना है अपने दांतों से. इन सब चीज़ों को अवॉइड करना है. आपको स्टिकी चीज़ें अवॉइड करनी है, जैसे कि आपने च्युइंगम हो गया, इक्लिप्स चॉकलेट हो गया, फाइव स्टार चॉकलेट हो गया, इन सब चीज़ों को अवॉइड करना है. च्युइंगम वगैरह स्पेशली आपको अच्छी तरह अवॉइड करना है. चीज़ जो होता है बहुत हॉट चीज़ होता है उसको अवॉइड करना है. इन सब चीज़ों से चांसेस ही रहता है कि स्टिक होने की वजह से आपके ब्रेसेस रिमूव हो सकते हैं. वैसे इससे कोई कॉम्प्लिकेशन क्रिएट नहीं हो सकता. आपके ब्रेसेस अगर रिमूव होते हैं तो आप इमीडिएटली अपने डेंटिस्ट के पास जाइए, वो उसे फिक्स कर देंगे. दैट इज़ नॉट अ वेरी बिग डील. सो अबाउट हार्ड थिंग, यू शुड अवॉइड हार्ड थिंग्स टू. इन द मीन टाइम लाइक कैश्यू नट्स, आलमंड, उनको आपको ब्रेक करके खाना है, उसको आपको एक बार में नहीं खाना है. तो इन सब चीज़ों को आपका ध्यान रखना है. वॉट ऑल थिंग्स यू कैन हैव अपार्ट फ्रॉम दैट, यू कैन हैव एनी थिंग एंड एवरी थिंग. देर इज़ नो restriction from our side that you should avoid this and that, hot, cold, anything, that's not an issue. Normal diet jo bhi hai aap kar sakte ho, so that is not an issue. Now coming to the third point is the pricking of the wire. Basically braces lagane ke baad ek discomfort rehta hai kyunki aapke muh ke andar hum logon ne bahut sare pins lagaye hue hain, pins ki tarah jo lagte hain, wire lagaya hai to wire kahin thoda bahut prick kar sakta hai, braces aapko initially prick kar sakta hai. तो उसके लिए क्या है कि जब भी आप अपना ब्रेसेस का रूटीन चेकअप कराते हैं मंथली एक बार, तो आपको ये चीज़ मेक श्योर करना होता है कि आप चेक करें प्रॉपरली कि कहीं वायर आपका प्रिक तो नहीं हो रहा है, वेदर द वायर इज़ प्रिकिंग एनीवेयर और नॉट. इफ़ द वायर इज़ प्रिकिंग, यू शुड टेल द डेंटिस्ट दैट माई वायर इज़ प्रिकिंग, प्लीज़ मेक इट फाइन, सो द डेंटिस्ट विल टेक केयर ऑफ इट. प्रिकिंग के लिए एक और चीज़ हम लोग देते हैं, वो होता है वैक्स. वैक्स जो कि मिलता है, जो आप ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं, डेंटिस्ट भी प्रोवाइड करते हैं.
कभी कभी अगर ज़्यादा प्रिक हो तो आप उस वैक्स शीट को लेकर के थोड़ा सा एक पार्ट उसका रिमूव करके आप वहाँ पे लगा सकते हो, चाहे कि आपको वो प्रिक ना करे। जहाँ तक ब्रेसेस के प्रिक करने का पॉइंट है, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि ब्रेसेस मुझे प्रिक कर रहे हैं, सो इट टेक्स से अराउंड 2 or 3 days फॉर यू टू गेट यूज टू इट। रिमेंबर आवर ओरल कैविटी इज अ वेरी सेंसिटिव पार्ट यू नो ऑफ द बॉडी। इवन अ स्मॉल बिट ऑफ स्टोन विच गोज इवन द हेयर इवन अ पीस ऑफ फॉरगेट अबाउट स्टोन इवन अ हेयर इफ इट गोज इनसाइड द माउथ यू स्टार्ट फीलिंग वेरी इरीटेटेड एंड जस्ट वी हैव पुट सो मेनी ब्रेसेस। सो अगर आपको ब्रेसेस के बाद थोड़ा सा यू नो अनकम्फर्टेबल लगता है या आपको प्रिक हो रहा है तो इट टेक्स 2 or 3 days फॉर द ब्रेसेस पार्ट टू गेट करेक्टेड। कमिंग टू द फोर्थ पॉइंट, क्लीनिनेस, वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट। इसके लिए मैं एक अलग से वीडियो भी बनाने का सोच रहा था लेकिन अभी मैं इसी में इसको एकोमोडेट कर रहा हूँ। क्लीनिनेस इज वेरी इंपॉर्टेंट। आपके दांत साफ नहीं है, आपके गम्स क्लीन नहीं है, आप ब्रेसेस ट्रीटमेंट करा रहे हो, इट इज़ नॉट अ गुड साइन। आगे जाकर के आपको बहुत प्रॉब्लम होने वाला है, आपके गम्स जो है बहुत वीक हो जाएंगे, आपके गम से ब्लीडिंग होना स्टार्ट हो जाएगा। सो यू शुड मेक श्योर दैट यू ब्रश ट्वाइस और 3 times इन अ डे, मॉर्निंग आफ्टर ब्रेकफास्ट, आफ्टरनून आफ्टर लंच एंड ऑफ कोर्स बिफोर यू स्लीप यू शुड ब्रश 3 times। यू शुड यूज अल्ट्रा सॉफ्ट ब्रशेस, देयर आर स्पेशल ब्रशेस विच कम्स, ऑर्थोडोंटिक ब्रशेस विच कम्स, यू शुड यूज देम। एंड इन द मीन टाइम देयर इज समथिंग कॉल्ड एज इंटरडेंटल ब्रश, ये आप इस पिक्चर में देख सकते हैं इंटरडेंटल ब्रश कैसा दिखता है। बेसिकली हुक के तरह होता है, उससे क्या करते हैं कि आपके जो वायर और ब्रैकेट के बीच में जगह होता है वहाँ पे खाना वगैरह फंस जाए स्पेशली पीछे के दांतों में, तो उसे क्लीन करने के काम आता है वो चीज़। एंड फ्लॉसिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट, दैट इज अगेन अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट, यू शुड नो यू शुड डू अ प्रॉपर फ्लॉसिंग। आई पुट अ वीडियो ऑन ऑल दिस थिंग्स लेटर ऑन। एंड ऑफकोर्स माउथ वॉश यूज करिए ऑन अ रेगुलर बेसिस, यू हैव टू मेंटेन योर ओरल हाइजीन ड्यूरिंग योर ब्रेसेस ट्रीटमेंट, दैट इज अ वेरी गुड थिंग टू डू विच यू शुड ऑलवेज डू। फिफ्थ, अल्सरेशंस। नॉर्मली ब्रेसेस लगाने के बाद पेशेंट्स फील करते हैं कि उनको अल्सर्स हो गए, छाले जिसे कहते हैं या छाल जिसे कहते हैं हम लोग, तो उन अल्सर्स को हम लोग ठीक करने के लिए क्या करते हैं। अगर अल्सर्स हो जाता है तो एक ऑइंटमेंट जो होता है वो हम पहले से प्रिस्क्राइब कर देते हैं पेशेंट्स को, जो कि खाना खाने के 10 मिनट पहले अगर उस अल्सर के ऊपर लगा दें तो विदिन 2 or 3 days वो अल्सर अपने आप ठीक हो जाता है। सो दीज आर द 5 tips विच आई एम गिविंग यू अबाउट आफ्टर योर ब्रेसेस ट्रीटमेंट। मेक श्योर यू मेंटेन योर ओरल हाइजीन, मेक श्योर यू आर नॉट वरीड अबाउट पेन। मैंने आपको पेन के बारे में बताया, अल्सर्स के बारे में बताया, प्रिकिंग ऑफ द वायर के बारे में बताया, आपको डाइट के बारे में बताया और आपको मैंने बताया कि आप अल्सर्स वगैरह कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं। इन सब चीज़ों का ध्यान रखिए, आप ब्रेसेस का ट्रीटमेंट बहुत स्मूथली कर सकते हैं। फर्दर डिटेल्स यू कैन कॉन्टेक्ट अस वाया व्हाट्सअप एंड वी आर ऑलवेज देयर टू प्रोवाइड यू द हेल्प। थैंक यू सो मच वंस अगेन, डॉक्टर आशीष शर्मा फ्रॉम फैमिली डेंटल क्लिनिक। फॉर मोर सच इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ प्लीज़ डू लाइक एंड सब्सक्राइब अवर चैनल। थैंक यू सो मच।